वेलकम टू ज्ञानज्योति ऑनलाइन क्लासेस स्टूडेंट, नाउ वी कम विद चैप्टर नंबर 6 आवर एनवायरमेंट। ओके, सो स्टूडेंट वी हैव ऑलरेडी लर्न अबाउट एनवायरमेंट, ओके, दैट द इकोसिस्टम। ओके, एंड सो नाउ वी कम द आवर एनवायरमेंट। सो एनवायरमेंट, व्हाट इज एनवायरमेंट? सो एनवायर मींस आवर सराउंड। सो वी कैन सी our surround, that the living things and non-living things, okay, that the non-living things, that the sun, that water, that soil, that air, all these are non-living things, okay, but living things, we already know about living things, that the plant, animals, all are living things, okay, so student, we already know about the that we depend, means living things depend on non-living things, that suppose we depend on plant. Why we depend on plant? Because we need, and we directly and indirectly depend on plants, because they provide us food, shelter, okay, they provide us food, shelter, and then the water, also some type of minerals that provide us. Okay, so student, now we come the environment. So student, already we know about environ means the surround. Okay, surround. So then the components. What is a component? So student, there are two types of components. The first, abiotic component. Abiotic component. So abiotic components that include air, water, soil, and sunlight. Okay, abiotic component that consist of air, water, soil, and sunlight. Okay, so next, biotic component. Biotic components that include the mainly living things. Okay, these are non-living things. Abiotic components are non-living things, and biotic components that living things. That include plants and animals. Student, we have already learned about the different types of that producer, consumer, and decomposer. So the biotic components that we include living things, that the plants and animals, that producer, that produce food, okay, producer and consumer, decomposer. Okay, student, in here the producer, which produce food, like example grass, okay, grass and plants, okay, that produce food. Okay, consumer, that depend on producer. Okay, that types of that cow, okay, deer, that depend on their food on producer. Okay, then decomposer, okay, that decompose the all materials. Okay, means the plants and animals. Then after the consumer and consume the food, and that decompose by the decomposer. Okay, so this is the types, means the biotic components, and this is the abiotic components. Okay, so students, now we come natural resources. Okay, so what is natural resources? Natural resources mainly include that living things that get air, water, food, shelter from the environment.
and our life depend on the living, that the things that environment provide us. Okay, so that type of the environment that include natural resources, air, water, soil, forest and oil, natural resources. Okay, so now we come the conservation of natural resources. Okay student, so conservation of natural resources. Okay, so today scientists worried about the conservation of the pollution, means the conservation of natural resources. Okay, so some of the problem in here, the pollution. Okay, so mainly pollution that they pollute the our non living things, that they include air, water, okay, soil. So that pollute due to the unconserved the natural resources. Okay, so we have many used in our day to day life, because the amount of natural resource that present in lower amount, but we can use the excess amount of the non living things. That non living things include the water, air and soil. Okay, so pollution, what is pollution? So increasing of the population, some of the non living things that destroy their natural nature. Okay, so that mainly cause, due to cause of the many types of the harmful, like in case of air pollution. Okay, so pollution mainly that include five type of pollution. Okay, that the air pollution, water pollution, land pollution, sound pollution and radiation. Okay, so now we come to details about the pollution. Okay student, now we come to the pollution. Okay, what is pollution? So student, now we come to the pollution. Pollution mainly divided into that are five types. Okay, that air pollution, water pollution, okay, air pollution, water pollution, land pollution, noise pollution, and radiation. Harmful gas that present in air. Okay, so that type of gas that cause the many disease. Okay, that disease that harmful for us also know. So that cause the effect, that the harmful effect, that air pollution. So how do that air pollution that happen? Mainly the some of the causes that exert the harmful gas from the industries and the factories. Okay, that type of gas like methane, carbon dioxide and carbon monoxide. Okay student, some of the harmful gas that the air pollution, that the main problem of air pollution. Okay, so that gas carbon dioxide, carbon monoxide. Okay, so carbon dioxide, carbon monoxide. Okay, and ammonia. Okay, so that type of gas means the carbon dioxide and carbon monoxide. Okay, so ammonia,
that type of gas cause the different disease. Okay, so that disease cause different disease, this type of gas. Okay, so carbon dioxide, carbon monoxide, okay, and ammonia. Okay, so air pollution mainly that the exert the gases from industries and factories. Okay, and that many type of problem that some the smoke domestic fire. Okay, so next that the water pollution. What is water pollution? So water pollution, that availability of water means the some of the waste material that mix with water. Water pollution. Okay, and the some of the water that waste water that after use of factories and the many industries that mix with the river water. Okay, and that also cause the ground water. Okay, so that type of abnormality is that the water pollution. Okay, water pollution that mainly problem of in our country and our environment, because there are many water animals that death because of the water pollution. So next that the pollution, land pollution. So student, that the another major problem that the land pollution. So land pollution mainly the causes, different causes that type like the waste material, mainly the waste material, and we use the plastic, that main cause of the land pollution. Nowadays that the plastic, the increasing of use of plastic, that main cause of the land pollution, because we use the plastic that are not degradable substance, means the some substance that easily mix with the soil, but some of the substance that cannot mix with the soil. Okay, that type of the biodegradable types of substance and the non biodegradable substance. So some of the main problem that the land pollution. Student, that the land pollution that is mainly caused the in case of the agricultural land. Okay, agricultural land that the we use the different type of pesticide or herbicide and insecticide, that also cause the main the land pollution. And that type of agriculture waste material, and we use the agriculture that the pesticide and insecticide, that also cause the air water pollution and land pollution. Okay, and that type of the water pollution, water pollution also the different type of that causes. Mainly the we can waste different materials, that waste material that we put on the pond and the river. So that's why the water pollution also, that many types of harmful chemicals. Okay, that chemical mix with the water and the water will pollute. Okay, so student, now we come the noise pollution. Noise pollution, student, noise pollution mainly the in road traffic signal and the railway. Okay, and bus, truck, that the mainly how in the noise pollution. Noise pollution mainly cause the different type of mental disease and different types of the abnormalities of our body. Okay, and mainly the effect of that the noise pollution disturb our brain. Okay, so noise pollution, that mainly the higher sound or loud speaker that comes to direct to our hair. Okay, and that cause the different type of mental abilities. Okay, and next that the radiation. Okay, so in radiation pollution, radiation pollution,
radiation pollution mainly that found that mainly in nuclear sector means the mainly produce the nuclear energy. That nuclear energy that causes the different type of harmful gas means the exert the different type of harmful gas. So that type of gas the harmful for us. Okay, student, देखो यहाँ पहले जो है एयर पोल्यूशन, ठीक है. तो एयर पोल्यूशन से क्या होता है, एयर पोल्यूशन में एयर में बहुत सारा गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है. ऑक्सीजन हमारे लिए हेल्पफुल है लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड हार्मफुल है. तो हार्मफुल गैस जो है उसके साथ और भी बहुत सारा हार्मफुल गैस होता है, जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है. कार्बन मोनोऑक्साइड कहाँ से निकलता है, जो गाड़ी मोटर के धुएं से निकलता है. गाड़ी मोटर के धुएं से क्या होता है कि उसमें से एमोनिया, कार्बन मोनोऑक्साइड, उस टाइप का गैस जो है हमारे रेस्पिरेशन सिस्टम में, ठीक है, ब्रीदिंग सिस्टम में हार्मफुल होते हैं. मीन्स हमको आस्थमा जैसे डिजीज कराएंगे और जो हमारे ब्रोंकी में जाके लंग्स के अंदर जाके लंग्स में उस टाइप का गैस होने से क्या होगा, लंग्स में इंफेक्शन होगा, ठीक है. सो वो सब पोल्यूशन एयर पोल्यूशन से होगा, ठीक है. एयर पोल्यूशन के और भी बहुत सारे कारण है, जैसे कि इंडस्ट्रीज में, बहुत सारे इंडस्ट्रीज है जहाँ की उसके धुएं जो फ्रेश एयर है उसके साथ मिक्स होकर हार्मफुल होगा, ठीक है. और भी बहुत सारे है जिसमें कि एयर पोल्यूशन हो रहा है, ठीक है. और नेक्स्ट जो है जो वाटर पोल्यूशन है, वाटर पोल्यूशन में क्या होता है कि वाटर में कुछ भी एबनॉर्मलिटी होगा. मींस फ्रेश वाटर है उसमें अगर कुछ एबनॉर्मल टाइप का, जैसे कि एक पॉन्ड में, ठीक है, हम लोग पॉन्ड में कुछ वेस्ट मटेरियल डाले, घर का कुछ बहुत सारा वेस्ट मटेरियल आता है उसको हम पॉन्ड में डाल दें, तो उसमें पॉन्ड का वाटर जो है वो डैमेज हो जाएगा. पॉन्ड में अगर हम क्या करेंगे, उसमें अगर जो एनिमल्स से और बहुत कुछ जो कि यूज करते हैं उसमें अगर धोने से क्या होगा कि वाटर जो है वो पोल्यूट होगा. रिवर में से कि केमिकल्स और जो हम पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड जो खेत में डालते हैं उसमें क्या होगा, जो खेत का पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड है तो वहां का वाटर को पोल्यूट कर लेगा. और वहां से जो वहां जो ऑर्गेनिज्म है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके साथ डेथ होंगे, उसके साथ जो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ जो एनिमल्स वहां है, ठीक है, जो जैसे कि फिश और बहुत सारा जो एग्रीकल्चर लैंड में रहते हैं, तो वो क्या होगा कि इकोसिस्टम में उसका इफेक्ट पड़ेगा, बहुत इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि इकोसिस्टम में उसका पर्टिकुलर नॉन लिविंग थिंग्स और लिविंग थिंग्स के साथ मिक्स होते हैं. तो वो जो होगा उसके साथ वाटर में पोल्यूशन होने के बाद ही उसमें जो वहां ऑर्गेनिज्म है उनमें भी इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है. और वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म भी हो सकते हैं और वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी हो सकते हैं, ठीक है. लैंड पोल्यूशन, लैंड पोल्यूशन क्या है कि खास करके प्लास्टिक यूज, प्लास्टिक यूज जो है वो सबसे बड़े कारण है, क्योंकि प्लास्टिक ही सबसे ज्यादा लैंड पोल्यूशन के लिए जो कि हम लोग इस्तेमाल करते हैं, वही प्लास्टिक जो कि मिट्टी में पूरी तरह से मिक्स नहीं होता, उसको 1000 साल लगते हैं मिक्स होने को, ठीक है. और वो जो है जो इजीली मिक्स होते हैं, ठीक है, तो वो ठीक होगा कि किसके लिए, लैंड के लिए. तो प्लास्टिक जो है वो मेन पॉल्यूशन, ठीक है, लैंड पोल्यूशन के लिए. और लैंड पोल्यूशन में क्या होगा, एग्रीकल्चर भी आएगा, ठीक है. एग्रीकल्चर लैंड में हम क्या करते हैं, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड और केमिकल जो हम लोग जो कल्टीवेशन फील्ड में यूज करते हैं, तो वो क्या होगा कि उसमें लैंड जो है उसके फर्टिलिटी को, मतलब उसका जो फर्टाइल है, ठीक है, फर्टाइल जो सोइल है उसको डिस्ट्रॉय करेगा और उसमें फिर से एग्रीकल्चर हम नहीं कर सकेंगे. मीन्स उसमें और फिर से वहां हम लोग फार्मिंग नहीं कर सकेंगे, ठीक है. तो ये जो है लैंड पोल्यूशन. नॉइज पोल्यूशन, नॉइज पोल्यूशन में क्या होता है कि आजकल बहुत सारे गाड़ी मोटर बढ़ चुके हैं, उसमें क्या होता है कि उसके जो धुआं है, ठीक है, तो उसमें जो स्मोक आ रहा है तो उसमें क्या है कि बहुत सारा हार्मफुल गैस होते हैं जो कि फ्रेश एयर को वो लोग डर्टी एयर में कन्वर्ट करने के लिए काफी है, ठीक है. नेक्स्ट जो है, सॉरी स्टूडेंट, तो यहाँ पे जो है ये जो है नॉइज पोल्यूशन, नॉइज पोल्यूशन धुएं के साथ, वाटर नॉइज पोल्यूशन क्या करता है, एयर पोल्यूशन करता है, लेकिन इसमें क्या है कि जो गाड़ी मोटर का साउंड भी आता है, उसमें
धुआं भी आता है, दोनों पॉल्यूशन इंक्लूड है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि नॉइज पॉल्यूशन में, नॉइज पॉल्यूशन में जो कि मेनली क्या है गाड़ी मोटर का साउंड होते हैं, ठीक है, जो उसमें क्या होता है उसका साउंड से हमारे ब्रेन में ज्यादातर इफेक्ट पड़ता है क्योंकि मेंटली प्रेशर देता है, ठीक है, साउंड। और साउंड से ये भी है कि डीजे, ठीक है, आजकल बहुत सारे फंक्शन में डीजे चलाए जाते हैं, तो डीजे का साउंड भी हमारे दिमाग पर प्रेशर देते हैं क्योंकि उसमें जो साउंड होते हैं वो नॉइज पॉल्यूशन है, ठीक है। और बहुत सारे जो कि ट्रेन का, ठीक है, ट्रेन का साउंड, अगर ट्रेन आ रहा होगा तो हमारे अगर ट्रेन का जो साउंड है तो उसमें क्या होगा हमारे मेंटल प्रेशर आता है, ठीक है। और भी होते हैं जैसे कि ट्रैफिक सिग्नल, ठीक है, ट्रैफिक सिग्नल में हम लोग अगर 2 मिनट रहेंगे तो वहां भी बहुत सारे गाड़ी मोटर का आना जाना और हम से हमारे दिमाग पर बहुत असर पड़ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो रेडिएशन, तो कुछ न्यूक्लियर सेक्टर होते हैं, ठीक है, न्यूक्लियर सेक्टर में क्या होते हैं कि उसमें जो न्यूक्लियर एनर्जी बनाया जाता है, ठीक है, न्यूक्लियर एनर्जी के लिए उसमें जो वेस्ट मटेरियल होते हैं वो बहुत हार्मफुल होते हैं क्योंकि न्यूक्लियर एनर्जी के लिए बहुत पावरफुल एनर्जी चाहिए, उसके लिए उसका मटेरियल भी बहुत पावरफुल है, ठीक है। तो उस टाइप का जो रेडिएशन होता है वो भी बहुत टाइप का हार्मफुल होता है। तो न्यूक्लियर रेडिएशन के साथ साथ और भी देखें तो कुछ एग्जाम्पल है जो कि हमारे डे टू डे लाइफ में यूज हो रहा है, ठीक है। तो वैसे टाइप का एग्जाम्पल जो है जैसे कि मोबाइल में रेडिएशन, ठीक है, टावर का रेडिएशन, ठीक है, रेडिएशन जो कि हमारे मेंटली प्रेशर देगा, प्लस उसमें क्या होगा कि हम लोग अभी जो यूज कर रहे हैं जैसे कि मोबाइल रेडिएशन होता है और भी टावर का रेडिएशन, ठीक है, वो जो रेडिएशन होगा तो वो हार्मफुल होते हैं, ठीक है। और कुछ रेडिएशन से आया जो कि नेचुरल, जैसे कि एयर पॉल्यूशन के कारण कुछ ओजोन लेयर जो एक लेयर है, ठीक है, हम लोग पढ़ चुके हैं कि टोपोस्फियर स्ट्रेटोस्फियर उसमें ओजोन लेयर होता है, तो वो जो लेयर था उसमें क्या है कि वो प्रोटेक्ट करके रखा है, ठीक है, प्रोटेक्ट करने से ये जो पोल्यूशन होते जा रहे हैं ये सब गैस जाके उसको क्या कर रहे हैं, छेद कर रहे हैं। छेद करने से क्या होगा कि सन का जो अल्ट्रावायलेट रे आ रहा है वो हमारे स्किन पर पड़ेगा और स्किन में स्किन डिजीज होता है, ठीक है। तो ये भी पोल्यूशन का एक पार्ट ही है, ठीक है, ओजोन लेयर डिफ्रैक्शन, ठीक है। सो स्टूडेंट नाउ यू हैव ऑलरेडी लर्न दैट द डिफरेंट टाइप ऑफ पोल्यूशन, ओके, दैट पोल्यूशन, दैट वाटर पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन, लैंड पोल्यूशन, नॉइज पोल्यूशन, ओके, रेडिएशन पोल्यूशन, ओके। सो स्टूडेंट व्हाट इज द इंपैक्ट ऑफ दिस पोल्यूशन, ओके, दैट द इंपैक्ट मेनली कॉज द डिजीज, सो मेनली एयर पोल्यूशन दैट कॉज द डिजीज दैट नेम द अस्थमा, ओके, एंड दैट द वाटर पोल्यूशन दैट कॉज द डायसेंट्री, डिफरेंट टाइप ऑफ डिजीज दैट द नेम ऑफ द डिजीज दैट कॉलेरा, ओके। सो दैट डिजीज नेक्स्ट दैट द लैंड पोल्यूशन, लैंड पोल्यूशन मेनली कॉज द आउटर लेयर ऑफ सॉइल मीन्स द फर्टाइल लेयर विल बी डिस्ट्रॉयड, ओके। नेक्स्ट दैट द नॉइज पोल्यूशन, नॉइज पोल्यूशन मेनली कॉज द डिजीज दैट द मेंटल, ओके, मेंटली प्रेशर एंड द मेंटली डिस्टर्ब इन आवर ब्रेन, ओके। नेक्स्ट दैट द दैट पोल्यूशन रेडिएशन पोल्यूशन दैट ऑल्सो कॉज द डिफरेंट टाइप ऑफ लाइक न्यूक्लियर रिएक्टर स्टेशन, ओके, दैट कॉज द हार्मफुल इफेक्ट, ओके। सो स्टूडेंट नाउ वी कम द मेन पॉइंट, ओके, द कंजर्वेशन ऑफ द एनवायरमेंट, ओके, दैट सो व्हाट इज कंजर्वेशन, कंजर्वेशन, ओके, सो प्रोटेक्शन और रेस्टोरेशन ऑफ नेचुरल एनवायरमेंट इज नोन एज कंजर्वेशन, ओके। सो कंजर्वेशन, कंजर्वेशन क्या है कि कंजर्वेशन जो है वो रेस्टोरेशन और प्रोटेक्शन करेंगे, मींस उसको प्रोटेक्ट करेंगे और क्या है कि नेचुरल एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करके हम लोग उसको कंजर्वेशन कैसे करेंगे, ठीक है, उसको हम पहले जैसे बैलेंस करके कैसे रखेंगे, ठीक है। सो फर्स्ट पॉइंट दैट द प्लांट मोर एंड मोर ट्रीज, ओके, तो हमें क्या करना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा ट्री लगाना चाहिए क्योंकि वो एनवायरमेंट को जैसे है पहले जैसे मीन्स बैलेंस में रखेंगे, कैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड अगर बढ़ रहा है तो हम
करेंगे, ठीक है। तो ट्री लगाने से क्या होगा उसमें कि कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा उसका कम जाएगा और ऑक्सीजन का लेवल जो है वो बैलेंस होगा। नेक्स्ट रीयूज एंड रिसाइकल मटेरियल लाइक न्यूज़पेपर, प्लास्टिक बोतल्स, एल्यूमिनियम। तो कुछ मटेरियल होते हैं उसको एक बार यूज करने से हम लोग फेंक देते हैं, उसको दोबारा यूज नहीं करते, तो उस टाइप का सब्सटेंस को हम लोग फिर से यूज करेंगे, उसी को रीयूज एंड रिसाइकल मटेरियल लाइक न्यूज पेपर, प्लास्टिक बोतल एंड एल्यूमिनियम। तो उस टाइप का जो है उसको फिर से अगेन यूज करेंगे, रीयूज। ओके, नेक्स्ट सेव वाटर एंड इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो जब लोग आप लोग क्लास में रहते हो तो आप लोग इलेक्ट्रिसिटी पर ध्यान देना, जब स्कूल जब आप लोग का छुट्टी होता है तभी देखना कि फैन चल रहा है या वो, तो घर में भी ऐसे यूज कर, घर में जो इलेक्ट्रिसिटी हम लोग यूज कर रहे हैं वाटर, ठीक है, तो उसको वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी ही बचाने से क्या होगा कि आगे इनको हम फिर से यूज करेंगे, ठीक है। तो मैनेज इंडस्ट्रियल वेस्ट सेंसिटिवली, मींस इंडस्ट्रियल का जो वेस्ट मटेरियल है उसको हम जैसे कि वाटर वेस्ट मटेरियल भी है, ठीक है, एयर जो है तो उसको हम प्यूरिफाई करेंगे, ठीक है, प्यूरिफाई करके छोड़ेंगे और वाटर को भी हम लोग उसको प्यूरिफाई करके रिवर में छोड़ेंगे। नेक्स्ट जो है कंजर्विंग बायो डिग्रेडेबल देन वेस्ट इनटू यूजफुल मैन्यूअर फॉर प्लांट्स, ओके। तो जो कि इजीली क्या करते हैं सोइल में मिक्स होते हैं, ऐसे सब्सटेंस को हम लोग जो बायो डिग्रेडेबल मींस होता है जो उसमें मिक्स होता है एंड यूजफुल मैन्यूअर फॉर द प्लांट्स, यूजफुल मैन्यूअर मींस जो उसके लिए जो बन सकता है खाद बन सकता है, मींस इसका जो मैन्यूअर है जो जैसे कि गोबर, तो वो क्या होता है कि वो प्लांट्स के लिए उसके ग्रो के लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो कंजर्व कैसे करेंगे, ठीक है, एनवायरमेंट को, तो ये तो हमारे एनवायरमेंट, तो आवर एनवायरमेंट। स्टूडेंट हम लोग इसमें पढ़े कि एनवायरमेंट का मीनिंग, ठीक है, हम लोग मीनिंग जाने बायोटिक, ये बायोटिक सब कहा जाते हैं, बायोटिक में जो कि आते हैं लिविंग थिंग्स में प्रोड्यूसर होता है, कंज्यूमर होता है, डिकम्पोजर होता है, नॉन लिविंग थिंग्स जो होते हैं ये बायोटिक, इसमें कि सॉयल, एयर, ठीक है, सनलाइट, आयरन, वाटर, ये होता है नॉन लिविंग थिंग्स, ठीक है, वो होगा ए बायोटिक, ठीक है। उसके बाद हम पॉल्यूशन के बारे में, ठीक है, पॉल्यूशन के बारे में उसका कॉज इम्पैक्ट क्या है, उसके बाद कंजर्वेशन। सो योर चैप्टर नंबर 6 दैट वेरी स्मॉल दैट कंप्लीटेड, ओके। सो नेक्स्ट वी विल लर्न अबाउट आवर एनवायरमेंट, दैट वी विल लर्न दैट द नेक्स्ट चैप्टर, ओके। सो स्टूडेंट दैट यू ऑलरेडी नो अबाउट द एनवायरमेंट, सो नेक्स्ट वी विल लर्न द नेक्स्ट चैप्टर।